Hello and welcome kids once again to your SST classes of grade 4. And as you know, I am doing a new chapter of your SST course book, that is the chapter number 7, India Climate, of which explanation part 1 video I have already uploaded on your class YouTube channel, in which we have seen that yes, India is a country which experiences vast differences in the climate, different types of climate. Among those, the major seasons are recognized in India are cold weather season, winter. It extends from December to February. Then hot weather season, summer. It expands from March to mid-June. Then southwest monsoon season, rainy season, which extends from mid-June to September, which is right now going on in our country. Then season of retreating monsoon, that is autumn. It extends from October and November. And why these vast differences in climate occurs? And we have studied that yes, weather is the about day-to-day changes in the atmosphere. Like the atmosphere, the surrounding weather could be hot or cold, sunny or cloudy, windy or calm. Whereas the climate is an average atmospheric condition of an area over a long period of yes, it is long period of time. Okay, long period of time. जो क्लाइमेट होता है, जब किसी वेदर में बहुत लंबे समय के लिए चेंजेस हो जाए तो उसे हम क्लाइमेट बोलते हैं. फॉर एग्जाम्पल समर सीजन. ओके, इन दैट सीजन व्हाट हैपेंस, जो जो गर्मी है, जो वार्म वेदर है, इट एक्सटेंड्स फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. एज वी कैन सी ओवर हियर दैट द समर सीजन एक्सटेंड्स फ्रॉम मार्च टू मिड जून. ओके, मार्च अप्रैल मिड जून, सो इट इज ऑलमोस्ट 2.5 months. सो दिस इज नोन एज क्लाइमेट. Okay, climate is the long-term changes in the weather at a particular place or region. So today I am going to start the new subtopic of this chapter, that is the winter season, which is given in page number 56 of my SST book. Okay, the winter season matlab thand ka mausam. The winter season starts roughly, R-O-U-G-H-L-Y, roughly, in the month of November and continues, C-O-N-T-I-N-U-E-S, continues, C-O-N-T-I say conti, N-U-E-S say news, continues up to the middle of March. So in this two lines what it is given, ki when the winter season is starting, to roughly matlab almost, on an average taur pe, ye November month mein start ho jata hai, hume thand feel hone lagti hai. We start feeling the cold in the surrounding atmosphere or continues up to the middle of March. Or March ke mid tak thand ka mausam prevail karta hai, rehta hai, continue karta hai. During winter season, the days are shorter, S-H-O-R-T, short, E-R-R, shorter, and the nights are longer. Or ठंड के मौसम में क्या होता है, जो दिन है वो छोटे हो जाते हैं और जो रातें हैं वो बड़ी हो जाती हैं. ठीक है, लंबी रातें होती हैं. द कोस्टल, C-O-A-S-T-A-L, कोस्टल एरियाज, कोस्टल एरियाज मीन्स द एरियाज, द प्लेसेस, द लैंड रीजन्स नियर अराउंड द सी शोर. ओके, समंदर के आसपास के रीजन्स आर कॉम, C-O-M, कॉम, P-A-R-A, कॉम्पेरे, T-I-V-E-L-Y, tively, comparatively warm, even in these months. और जो coastal areas हैं, लेकिन वो comparatively गर्म होते हैं इन मौसम में भी. ठीक है, हमने पढ़ा है कि जो region plain areas होते हैं, जहाँ जो समंदर से places जितनी दूर होते हैं, जो समंदर के आसपास places नहीं होते हैं, the states or the places which are far off from the seashore, they experiences very cold winters, very hot summers. But the places, the regions or the coastal areas, the places near around sea areas, they are
experiencing moderate type of climates. They are neither experiencing too much summer season nor experiencing too much winter season. वहां पे on an average जो वेदर है hot and humid ही रहता है, ठीक है? तो that's what it is written कि जो coastal areas हैं वो comparatively, मतलब अगर हम other states से उनकी comparison करें तो वो warm होते हैं इस इन महीनों में भी, वहां पे गर्मी बनी रहती है, वो ज्यादा विंटर सीजन एक्सपीरियंस नहीं करते. कैन यू नेम सम ऑफ द कोस्टल रीजंस? यस, इन द लास्ट चैप्टर वी हैव स्टडीड लाइक आंध्र प्रदेश, लाइक केरला, लाइक तमिलनाडु, लाइक गुजरात, लाइक वेस्ट बंगाल, लाइक ओडिशा. दीज आर कोस्टल रीजंस. ओके, देयर इज हैवी स्नोफॉल इन द हिमालयन. HIMA हिमा, LAYAN लयन, हिमालयन, हिमालयन माउंटेन रेंजेस. एंड ड्यूरिंग द विंटर सीजन व्हाट हैपेंस? हैवी स्नोफॉल, बर्फबारी, बर्फ का गिरना, बहुत ज्यादा बर्फ गिरती है हिमालयन माउंटेन रेंजेस में, हिमालय की पहाड़ियों में, वहां पे जो पहाड़ियों की श्रृंखलाएं हैं. माउंटेन रेंजेस मीन्स लॉट्स ऑफ लार्ज नंबर ऑफ माउंटेन्स इन अ they are standing in a chain, in a sequence over there. So that's why it is known as Himalayan mountain ranges. Okay. January, J-A-N-U-A-R-Y. January is the coldest month of the season. और इस पूरे winter season का सबसे coldest month कौन सा होता है? तो that is January. January में सबसे ज़्यादा ठंड होती है. South India remains cool during the winter season. और जो प्रॉपर टिपिकल साउथ इंडिया है, दैट इज वेयर इज द कन्याकुमारी, वेयर इज द तमिलनाडु, वो ठंड रहता है, वहां पे ठंड रहती है विंटर सीजन के टाइम पे. इन द सैंडी रीजन्स ऑफ वेस्टर्न, इन द सैंडी रीजन्स ऑफ वेस्टर्न राजस्थान, जो वेस्टर्न राजस्थान है जहां हमारा थार डेजर्ट है, दैट इज इन द वेस्ट साइड ऑफ इंडिया, दैट्स व्हाई इट इज रिटन वेस्टर्न राजस्थान. इट इज कोल्ड एट नाइट ड्यूरिंग विंटर बिकॉज बेयर, बेयर मीन्स खाली, एम्प्टी. ओके, बेयर, बेयर लैंड हम कब बोलते हैं? जब उस लैंड पे कोई वेजिटेशन कवर ना हो, वेरी लेस ट्रीज और प्लांट्स हो. तो वी नो इन द डेजर्ट रीजन, इन द थार डेजर्ट, देयर इज नॉट वेरी मच ग्रीनरी, ग्रीन प्लांट्स, ग्रीन ट्रीज आर नॉट वेरी मच देयर, एंड देयर इज वेरी लेस रेनफॉल ऑल्सो, एंड द सॉइल इज ऑल्सो not very much fertile, it is sandy soil. तो उस टाइप के लैंड एरिया को बेयर सॉइल बोलते हैं, खाली जमीन. ओके, खाली मिट्टी. सो इट इज कोल्ड एट नाइट ड्यूरिंग विंटर बिकॉज बेयर सॉइल कूल्स मोर क्विकली. QUICKLY, क्यूकली, क्विकली than soil with vegetation, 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 vegetation cover. ओके, अब यहाँ पे वेस्टर्न राजस्थान की बात हो रही है. हमने पहले भी पढ़ा है कि राजस्थान एक्सपीरियंसेस एक्सट्रीम टाइप ऑफ क्लाइमेट. वहाँ पे गर्मी में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है एंड विंटर सीजन में बहुत ज़्यादा कोल्ड होता है. सो यहाँ पे रात के समय बहुत ज़्यादा ठंड होती है. ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ की जो मिट्टी है वो खाली पड़ी हुई है, ठीक है? वहाँ पे वेजिटेशन कवर नहीं है. वेजिटेशन का मतलब द टाइप ऑफ प्लांट्स एंड ट्रीज ग्रोइंग इन अ पर्टिकुलर प्लेस. तो वहाँ के जो सॉइल है वो मोस्टली बेयर है, सैंडी सॉइल है, और उनमें वेजिटेशन कवर नहीं है. तो यही रीजन है, ड्यू टू दिस रीजन ओनली, कि वेजिटेशन कवर नहीं होने की वजह से जो बेयर सॉइल है, जो खाली मिट्टी है, वो बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है और उसका इफेक्ट सराउंडिंग एटमोसफेयर में भी होता है. इसीलिए दैट्स वाई इन विंटर सीजन द नाइट्स आर कूल ओवर देयर. ओके, so now the next subtopic is the summer season. During summer season the general weather remains, the general weather remains hot and dry almost throughout, THROUGH, throughout the country. अब summer season में क्या होता है? जो हमारा general weather है, जनरल वेदर मीन्स जो पूरे टाइम जो एक वेदर सामान्य सा जो मौसम बना रहता है, तो वो हॉट एंड ड्राई होता है ऑलमोस्ट थ्रू आउट द कंट्री.
थ्रू आउट मीन्स ऑल ओवर द कंट्री समर सीजन में कैसा वेदर, किस टाइप ऑफ वेदर एक्सपीरियंस करते हैं, तो एक तो गर्म और सूखा मौसम हम एक्सपीरियंस करते हैं, ठीक है, अपने कंट्री इंडिया में ड्यूरिंग द समर सीजन. वी एक्सपीरियंस, ई एक्स एक्स पी ई पी एक्स पी आर आई ई एन सी वी एंस एक्सपीरियंस द समर सीजन इन द मंथ्स ऑफ अप्रैल मे एंड जून. और हम जो एक्सपीरियंस करते हैं समर सीजन वो कौन से महीने में आता है, व्हाट इज द मंथ ऑफ द समर सीजन, सो दैट वी हैव स्टडीड इन द अपर साइड ऑल्सो, दैट इज फ्रॉम मार्च टू मिड जून. और जो एक्सट्रीम हम समर एक्सपीरियंस करते हैं, बहुत ज़्यादा जब गर्मी होती है, तो दैट इज अप्रैल मे एंड जून, इन तीन महीनों में बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है, ठीक है, अप्रैल मे एंड जून. At this time, the sun is overhead. Overhead का मतलब बिल्कुल सिर के ऊपर जो हमारा sun रहता है. और जब sun, when it is positioned like overhead, then its rays, the sun's heat and light come straight to our body. And that's why we experience is very much hot and warm in summer season. Okay? And it is a period of increasing, in से in c r e a s i n g increasing, increasing temp, t e m temp, p e temp, r a t u r e temperature, temperature. और ये एक ऐसा पीरियड होता है जब तापमान बढ़ता है, धरती प्लैनेट का जो तापमान है वो बढ़ता है समर सीजन में. तो इंडिया नियर अबाउट इक्वेटोरियल रीजन है, और इक्वेटर के आसपास जो भी कंट्रीज हैं, कॉन्टिनेंट्स हैं, प्लेसेस हैं, वो बहुत ही ज़्यादा गर्मी एक्सपीरियंस करते हैं, क्योंकि उस टाइम पे सन जो है बिल्कुल ओवरहेड है, एंड उसकी जो रेज हैं, सन की जो, सूरज की जो किरणें हैं, द सन्स हीट एंड लाइट, इट्स रेज कमिंग डायरेक्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑन टुवर्ड्स द अर्थ. ओके, सो दैट्स वाई देयर इज अ पीरियड ऑफ इंक्रीजिंग टेम्परेचर, मतलब तापमान बढ़ता रहता है. ड्यूरिंग समर सीजन hot and dry wind called loo blows in the northwestern part of India. That we have studied in during the Thar, when we are studying chapter number 5, that was the Thar desert about Rajasthan, and that is in the western part of our country, that I have already told you. So us time pe kya hota hai summer season mein, एक गरम और सूखी हवा जिसका नाम है लू, एल डबल ओ, उस गरम और सूखी हवा को इन एसएसटी टर्म बाय विच नेम, विच वर्ड वी डिनोट, तो दैट इज लू. तो इट ब्लोज इन नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया, तो उत्तरी पश्चिमी भाग में ये जो गरम और सूखी हवाएं जिसे लू कहते हैं, ठीक है, वो बहती हैं. डस्ट स्टॉर्म्स आर कॉमन, और उस टाइम पे जो डस्ट स्टॉर्म्स है, धूल भरी आंधियां भी बहुत ही ज्यादा कॉमन है, ये भी क्वाइट फ्रिक्वेंटली दे अपीयर्स ड्यूरिंग द समर सीजन, दिस डस्ट स्टॉर्म्स. पीपल विजिट हिल स्टेशंस टू एक्सपीरियंस कूल एंड प्लीजेंट वेदर, और ऐसे टाइम पे क्या होता है, जो लोग हैं वो विजिट करते हैं, वो चले जाते हैं हिल स्टेशन, पहाड़ी इलाकों पे, क्योंकि इन कंपैरिजन टू द प्लेन्स एंड कोस्टल एरियाज, जो माउंटेनियस रीजंस होते हैं, जहाँ पे हिल्स होते हैं, वो कंपैरेटिवली कोल्डर होते हैं, वहाँ पे ठंड होती है, एंड प्लीजेंट वेदर, खुशनुमा मौसम होता है वहाँ पे. तो टू अवॉइड द एक्सट्रीम हीट, टू अवॉइड दिस समर सीजन वार्मथ एंड दिस लू एंड ऑल दैट, पीपल विजिट हिल स्टेशंस टू एक्सपीरियंस कूल एंड प्लीजेंट वेदर. द कोस्टल एरियाज आर लेस हॉट ड्यू टू द इन्फ्लुएंस, आई एन से इन एफ एल यू ई एन सी इन्फ्लुएंस ऑफ कूल विंड्स कमिंग फ्रॉम द सी. और जो कोस्टल एरियाज होते हैं, समंदर के आसपास के जो एरियाज हैं, वो कम गर्म होते हैं, क्यों, क्योंकि उन पे प्रभाव होता है, इन्फ्लुएंस मीन्स इफेक्ट, और हिंदी में से बोलते हैं प्रभाव, ठीक है, क्योंकि ड्यू टू द इन्फ्लुएंस ऑफ, ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ कूल विंड्स कमिंग फ्रॉम द सी. अब समंदर में का जो पानी है उसके ऊपर की जो हवा है वो ठंडी है, तो वो जो ठंडी हवाएं लैंड की तरफ आती हैं, उसके इफेक्ट की वजह से जो समंदर के आसपास के एरियाज हैं, द प्लेसेस, द लैंड रीजंस नियर अराउंड द कोस्टल कोस्ट, सी कोस्ट और सी शोर,
दे एक्सपीरियंस कोल्ड वेदर, और वहां पे कोल्ड वेदर तो नहीं कह सकते, दे एक्सपीरियंस लेस हीट और लेस वार्म, वो उतने ज्यादा गर्म नहीं होते हैं जितने अदर प्लेन रीजंस होते हैं, ठीक है, बिकॉज जो ठंडी हवा है वो समंदर से उन रीजंस की तरफ आती रहती है और उन्हें लेस वार्म रखती है, ठीक है, कूल इफेक्ट देती है वहां पे. इन द डेजर्ट रीजन इट इज extremely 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 hot and the weather is unbearable unbearable. तो desert region में क्या होता है, जो desert areas means जो जहां पे रेत है, that is the western part of India, that is the Thar desert, Rajasthan. तो इन द डेजर्ट रीजन व्हाट हैपेंस कि वहां पे बहुत ही ज्यादा एक्सट्रीमली मींस बहुत ज्यादा गर्मी होती है एंड एक्सट्रीमली हॉट एंड द वेदर जो मौसम है वो बिल्कुल अनबियरेबल है. अनबियरेबल का मतलब जो बर्दाश्त ना हो सके, विच कैन नॉट बी टॉलरेटेड, ओके, जिसे हम टॉलरेट ना कर सकें. तो जो मौसम है इन समर सीजन वो बिल्कुल अनबियरेबल हो जाता है ड्यू टू द एक्सट्रीम हॉट टेम्परेचर. हमने पढ़ा है कि इवन 50 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ऊपर टेम्परेचर चला जाता है इन राजस्थान इन थार डेजर्ट ड्यूरिंग द समर सीजन. ओके, सम पार्ट्स ऑफ इंडिया लाइक असम असम गेट स्मॉल अमाउंट ऑफ रेनफॉल ड्यूरिंग द समर सीजन. अब कुछ जो इंडिया के पार्ट्स हैं लाइक असम, एंड असम हमारे कंट्री के किस साइड में है, यस इट इज इन द ईस्टर्न साइड, ओके, असम देन नागालैंड देन कोहिमा, दीज आर द सेवन सिस्टर्स विच द फ्यू नेम्स आई हैव टोल्ड यू. तो असम जैसे हम इंडिया के कुछ जो पार्ट्स हैं जो ईस्टर्न रीजन में है उनमें से एक पार्ट असम भी है, उसमें थोड़ी सी बारिश भी होती है, गेट स्मॉल अमाउंट ऑफ रेनफॉल ड्यूरिंग द समर सीजन. इस गर्मी के मौसम में ही वहां पे थोड़ी सी बारिश होती है, ठीक है, स्मॉल अमाउंट ऑफ रेनफॉल असम एक्सपीरियंसेस. सो दिस वाज अबाउट द समर सीजन. नाउ द नेक्स्ट सीजन विच वी आर गोइंग टू स्टडी इज द रेनी सीजन. ओके, बारिश का मौसम एंड इट्स टाइम पीरियड इज मिड जून टू सेप्टेम्बर and right now it is going on in our country and we are also experiencing a good amount of rainfall in Delhi this time. The rainy season starts immediately, immediately means at once, quick, after the summer season. मतलब गर्मी का मौसम जैसे ही एंड होता है उसके तुरंत बाद बारिश का मौसम स्टार्ट हो जाता है. द रेनी सीजन स्टार्ट्स इमीडिएटली आफ्टर द समर सीजन. देयर इज हैवी रेनफॉल. हैवी रेनफॉल मींस बहुत ही ज्यादा बारिश होती है. हैवी रेनफॉल इन सम पार्ट्स ऑफ इंडिया इवन इन द मंथ ऑफ जून. लाइक हमने पढ़ा लाइक आसाम, बिकॉज जून इज द मंथ ऑफ समर सीजन. तो कुछ पार्ट्स है इंडिया के जहाँ पे जून में भी बहुत बारिश होती है. हैवी रेनफॉल दे एक्सपीरियंसेस एंड दोज रीजंस आर लाइक इन ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया, दैट इज असम नागालैंड कोहिमा मणिपुर एक्सेट्रा. दिस इज ड्यू टू द इन्फ्लुएंस ऑफ द, और ये क्यों होता है, किसके प्रभाव, किसके इफेक्ट की वजह से होता है. नाउ टर्न पेज नंबर 57 ऑफ योर एसएसटी बुक. Due to the influence of monsoon winds which blow from sea to land, they, और ये होता है मानसून की जो हवाएं होती हैं. मानसून means rain carrying winds जो अपने साथ बारिश लाती हैं. तो due to the monsoon winds which blow from sea sorry kids for the delay okay.
तो इट अकर्स ड्यू टू द मॉनसून विंड्स विच ब्लो फ्रॉम सी टू लैंड. ओके, और ये होता है मॉनसून विंड की वजह से, जो कब बहती है, फ्रॉम सी टू लैंड, जो समंदर से लैंड की तरफ बहती है. ओके, वी वर स्टडिंग दैट. यस, ये जो समर सीजन में कुछ पार्ट में बारिश होती है, दैट इज ड्यू टू द मॉनसून विंड्स. ओके, विच ब्लो फ्रॉम सी टू लैंड, जो समंदर से लैंड की तरफ, धरती की तरफ बहती हैं. दे ब्रिंग डार्क क्लाउड्स एंड दस गिव हैवी रेनफॉल. वो अपने साथ ये मॉनसून विंड्स क्या लेकर आती हैं, ये अपने साथ काले काले बादल लेकर आती हैं. आपने भी नोटिस किया होगा, जब बारिश होने वाली होती है उससे पहले द स्काई इज कवर्ड विद द डार्क क्लाउड्स, जो आसमान है वो बिल्कुल डार्क क्लाउड्स से भर जाता है, वहाँ पे छा जाते हैं काले बादल. ठीक है, तो वो किसकी वजह से होते हैं, दैट इज ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ दिस मॉनसून विंड्स. ओके, विच ब्लो फ्रॉम सी टू लैंड, जो समंदर से धरती की तरफ बहती हैं. एंड दे ब्रिंग डार्क क्लाउड्स, वे काले बादल अपने साथ लेकर आती हैं. ठीक है, एंड दिस डार्क क्लाउड्स आर रेन बियरिंग क्लाउड्स, उनके इस डार्क क्लाउड्स में, उन काले बादलों में क्या होता है, वाटर ड्रॉपलेट्स विच प्रिसिपिटेट द रेनी सीजन, एज यू कैन सी ओवर हियर. एंड दस गिव हैवी रेनफॉल, और इसीलिए बहुत तेज बारिश होती है. ठीक है, देयर आर टू ब्रांचेस ऑफ द मॉनसून विंड्स. अब ये जो मॉनसून की हवाएं हैं, ठीक है, इनके भी टू ब्रांचेस हैं, टू पार्ट्स हैं. ठीक है, ये भी दो टाइप्स की होती हैं. टू ब्रांचेस का यहाँ पे सेंस है, दीज मॉनसून विंड्स आर ऑफ टू टाइप्स. फर्स्ट इज द अरेबियन सी ब्रांच, पहला है जो अरेबियन सी, जो इंडिया के वेस्टर्न पार्ट में, वहाँ से जो मॉनसून हवाएं आ रही है. एंड सेकेंड इज द बे ऑफ बंगाल ब्रांच, जो हमारे ईस्ट में बे ऑफ बंगाल सी है, उस तरफ से जो मॉनसून की हवाएं आ रही हैं. सो दीज टू ब्रांचेस, द नेम्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, दैट कि देयर आर टू ब्रांचेस ऑफ द मॉनसून विंड्स, जो हमारे मॉनसून की हवाएं हैं, जिसकी वजह से इंडिया में बारिश होती है, रेनी सीजन आता है, बिकॉज मॉनसून विंड्स carries with them the dark heavy clouds carrying or having containing water droplets. So they are having two branches. First is the Arabian Sea branch, which is in the western side, near about the western ghat. Okay, and second is the Bay of Bengal branch, which is towards the stern side in the stern ghat. Okay, now the Malabar coast is the first to get rainfall. अब ये जो मालाबार कोस्ट है, that is the first place to get rainfall by these yes, the Malabar coast is the first to get rainfall from the monsoon winds. अभी हमारा मालाबार कोस्ट किस साइड है? यस, कैन यू रिमेम्बर, जब हमने पढ़ा है अभी कोस्टल प्लेन्स, द लास्ट चैप्टर, द सिक्स्थ चैप्टर, इन विच वी हैव स्टडीड अबाउट द वेस्टर्न कोस्टल प्लेन. इट इज डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स. ओके, द कठियावार कोस्ट, मालाबार कोस्ट, कोंकण कोस्ट. ओके, सो द मालाबार कोस्ट जो है वो फर्स्ट है जिसको रेनफॉल, बारिश मिलती है मॉनसून विंड से. ओके, मालाबार कोस्ट on which the Maharashtra state is situated. So by the middle of July, there is rainfall in almost every part of India. तो कहने का मतलब है कि जब जुलाई की मिड होती है, okay, तब rainfall almost every part of India, इंडिया के हर स्टेट में almost rainfall हो जाती है, बारिश का मौसम आ जाता है. लेकिन सबसे पहले बारिश को experience, rainy season को experience कौन करता है?
to the states, the places which are situated on the Malabar coast, okay, on the western side of India or the western coastal plains. The rainy season lasts from the middle of June to October. और rainy season कब तक last करता है, कब तक रहता है? From the middle of June, June के mid से October तक rainy season रहती है इंडिया में, ठीक है, बारिश का मौसम. This is the time period of rainy season. The western coast of India gets more rainfall than the eastern coast. Now this is also an important point to note down कि जो western coast of India है उसको ज्यादा बारिश मिलती है than the eastern coastal plains. Okay? Monsoon नर्म, this is very important. M-A-W, maw, S-Y-N-S-I-N, R-A-M, rum. Monsoon rum in Meghalaya, M-E-G-H-A, Meghalaya, Meghalaya gets the maximum rainfall. Monsoon rum एक ऐसा region है जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बारिश होती है, और ये कौन से state में है? Meghalaya में. पूरे इंडिया में अगर आपसे कोई पूछे कि विच इज द प्लेस विच गेट्स द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ रेनफॉल, तो दैट इज दैट द नेम ऑफ दैट प्लेस इज मौसिनरम. मौसिनरम एंड इट इज सिचुएटेड इन मेघालय स्टेट. इट इज ऑल्सो फेमस एज द वेटेस्ट प्लेस ऑफ द वर्ल्ड. मतलब ये वर्ल्ड का सबसे ज्यादा बारिश, वेटेस्ट का मतलब क्या? सबसे ज्यादा गीला प्रदेश, गीला इन द सेंस कि इट रिसीव्स मैक्सिमम अमाउंट ऑफ रेनफॉल. सबसे ज्यादा बारिश भी यही होती है इन ऑल ओवर द वर्ल्ड, एंड वी आर लकी दैट इट इज इन आवर इंडिया, सिचुएटेड इन द मेघालय स्टेट. ओके, राजस्थान एंड रन ऑफ कच्छ इन गुजरात गेट वेरी लिटिल रेनफॉल. नाउ दीज आर द टू प्लेसेस, ओके, विच इज इन द वेस्टर्न साइड ऑफ इंडिया, नॉर्थ वेस्टर्न साइड ऑफ इंडिया, एंड थार डेजर्ट. द डेजर्ट एरिया इज mostly occupying by these places, that is the Rajasthan and run of Kutch in Gujarat, and they get very little rainfall. तो ये जो दो places हैं इंडिया के, यहाँ पे बारिश in comparison to the other states of India कम होती है, बहुत कम होती है, very little rainfall is there. Okay, you can see this is the rainy season, children are enjoying the raindrops, okay, and they are holding umbrella also. You must also be enjoying the rainy season nowadays. Here you can see the picture of summer season. Everybody wants cold ice creams, cold drinks. They are sitting besides below the under the fan. Okay. And here you can see in this picture the winter season, that this lady is taking hot coffee or hot drinks, and she has covered her body with all the woolen clothes, cap, mufflers, woolen kurtis. And she is also sitting near around the fire so that she can keep herself warm. Okay, so this was about the three major seasons which we have studied in this part of this chapter video. Season of retreating monsoons or autumn, and the other subtopics will be discussed in the later part of this chapter video. Okay, so till then, this much only. Go through the chapter, read the chapter up to which I have taught you. Okay, do the reading of the chapter, it is very important. Read at least 3 to 4 times and always mark the difficult words. Okay, try to pronounce it as I have told you, and note down these words in your separate, in your rough notebook, and keep on revising them. Till then, complete all your previous work of the previous chapters also, chapter 4, chapter 5 and chapter 6, and send it on my personal number in PDF form for checking also, with your name, class and subject details. Okay, so keep on learning well, keep on doing well. Thank you for the class.